यार रमेश, आज तो घर चल के आराम से टीवी देखेंगे। अबे हाँ यार, अभी जल्दी से टीवी उतार। अबे रमेश, टीवी किधर गया बे साले? अबे पापड़ी के कहीं तेरे पिछवाड़े में तो नहीं घुस गया बे? अबे भोसड़ी के, चल टीवी ढूंढते हैं। अबे यार किधर गया होगा बे टीवी? अबे रमेश जल्दी देख, वो रहा टीवी। अभी जल्दी से घर चलते हैं और हमें डोरेमोन भी तो देखना है ना यार। अबे भोसड़ी के, पूरा टीवी यहीं पर तोड़ दे साले। और देख डोरेमोन। यार रमेश, इतना गुस्सा मत हो यार, एक बार टीवी घर में लगा कर तो देखते हैं, शायद चल जाए। ये साले भोसड़ी के, आ गया मजा। और हाँ, सभी सब्सक्राइब कर लेना।